মাত্র ভাই 12,000 টাকায় অ্যাপলের ল্যাপটপ, 2500 টাকায় কিন্তু তোমরা পেয়ে যাচ্ছ যে এইচপি ল্যাপটপ। এর কন্ডিশন দেখে আপ ভগবান দিল কে দরবার তক আপকো ডিবিলনে वाला इतना सारा फलिप में ল্যাপটপ রাখনে वाला कोई গেমিং সিপিইউ से स्टार्ट हो जाता है 15,000 रुपए तो भी नया, और अगर कोई सीपीयू लेना चाहता है तो स्टार्ट हो जाता है 2500 रुपए से। अगर मैं मजबूती का बात करूं तो कुछ भी करके चलाइए और ये चालू ही रहेगा, इसको कुछ नहीं होने वाला। হে গাইজ, ওয়েলকাম টু মাই নিউ ব্লগ। তো যেমন কি জানো, ব্লগ শুরু করার আগে কিন্তু চাচাই তো চা স্পেশালি পেয়ে গেছি। তো চলো আজকে ব্লগটা খুব ইন্টারেস্টিং হতে চলেছে, দেখতে দাও। এমন কি অনেকেই জানো যে বেস্ট এডিটিং থাকে আমার ভিডিওতে, কিছুদিনের মধ্যে আমার ল্যাপটপটা অলরেডি খারাপ হয়ে যায়। তো সেক্ষেত্রে আমি ভাবলাম কম প্রাইসে কোথায় গেলে কিন্তু আমরা বেস্ট লেভেলে এডিটিং করার জন্য বেস্ট ল্যাপটপ পাবো, তাও আবার কম খরচায়। তো এখন তোমরা বুঝতেই পেরে গেছো যে জায়গায় আমরা চলে এসেছি। আমার ঠিক লেফট সাইডে রয়েছে, তোমরা দেখতে পাচ্ছ, হাজি, এবং রাইট সাইডে রয়েছে ডেল। আর আমরা কিন্তু যাব ইনফোফিক্স, এই গলিটা দিয়ে ভেতর দিকে যাব, আর এখানেই রয়েছে সেই সুবিধা তোমাদের জন্য। তো চলো, ল্যাপটপ বাজার ইনফোফিক্স কম্পিউটার্স। তো এই গলিটা, সরু গলিটা দিয়ে ঢুকেই কিন্তু তোমরা পেয়ে যাচ্ছ সেই জায়গা। তো দোতলায় রয়েছে, তো আমরা যাব, তোমাদেরকে প্রত্যেকটা ক্লিপ কিন্তু দেখাবো। তো চলো, এই সাইডে আমাদেরকে সিঁড়ি দিয়ে যেতে হবে ল্যাপটপ বাজার ইনফোফিক্স কম্পিউটার্স। তো তোমাদেরকে যেতে হবে ঠিক রাইট হ্যান্ড সাইডে। তো তোমরা রাইট হ্যান্ড সাইডে গেলেই কিন্তু সেই জায়গা দেখতে পাবে। ফাইনালি এবার তোমাদেরকে দেখাতে চলেছি দুর্গাপুরের এমন এক জায়গা যেখানে কিন্তু সেকেন্ড হ্যান্ড ল্যাপটপ খুব কম প্রাইসে 2999 থেকে শুরু, এরকম কিন্তু এত চিপ কস্টে আজকে আমরা দেখাবো। তো এখানে তোমরা দেখতেই পাচ্ছ বিভিন্ন প্রাইসের কিন্তু ল্যাপটপ রয়েছে, আর এখানে অ্যাপেল ল্যাপটপও পেয়ে যাচ্ছ, সুপার ডুপার স্পেশাল ল্যাপটপ কিন্তু এত কমে, প্রত্যেকটা পার্ট কিন্তু তোমাদেরকে দেখাচ্ছি। তো চলো কিছু ক্লিপও দেখিয়ে নেবো আর কী কী প্রাইস রয়েছে। যেমন কি বললাম, অলরেডি 2999 এত কম প্রাইসে কিন্তু এখানেই পাবে তোমরা সেই ল্যাপটপ। তো চলো প্রত্যেকটা পার্ট দেখাচ্ছি, দেখতে থাকো। যেখানে কিন্তু খুব কম প্রাইসে 2999 থেকে শুরু ল্যাপটপ। হ্যাঁ, এটা কিন্তু তোমরা ফার্স্ট টাইম শুনছো যে এত কম প্রাইসে কিন্তু ল্যাপটপ পাচ্ছি, তাও আবার বেনাচিতির মধ্যে। আর এই সাইডেও তোমরা দেখতে পাচ্ছো অ্যাপেল ল্যাপটপ মাত্র 12,000 থেকে শুরু, এত কম প্রাইসে আই থিঙ্ক মনে হয় না দুর্গাপুরে অন্য কোনো জায়গায় পাবে, মনে হচ্ছে যেন ল্যাপটপের দুনিয়ায় চলে এসেছি। তো এত কম প্রাইসে কিন্তু রয়েছে আমাদের ইনফোফিক্স কম্পিউটার সেন্টার বলে আর কি। আর এই সাইডে যে ল্যাপটপগুলো রয়েছে, তো তোমরা দেখতেই পাচ্ছ প্রচুর কম প্রাইস, হিউজ কম প্রাইসে কিন্তু এখানে পাচ্ছ ইনফোফিক্স কম্পিউটার। তো স্পেশালি আমাদের যে রয়েছেন অভিষেকদা, তো ওনার রয়েছেন, আর স্পেশালি আমি বলবো যে দাদা, যে এত কম প্রাইসে কিভাবে দিচ্ছ তুমি? দেখে ইয়ে যে সারে ল্যাপটপস হ্যাঁ নাম কে সেকেন্ড হ্যান্ড কন্ডিশন বিলকুল লে হতে হ্যায় মে একচুয়ালি হাম লোগ না সেকেন্ড হ্যান্ড ল্যাপটপ সেল করতে হ্যায় ঠিক হ্যায় और ये हम लोगों का ब्रांचेस चलता है। तो ये हम लोग अभी बेनाचटी ब्रांच में है, उखरा ब्रांच है, अलग अलग ब्रांचेस चलता है। अच्छा। तो हम लोग बल्क में खरीदते हैं, बल्क में सेल करते हैं, ठीक है, और सिंगल कोई पीस लेना चाहता है तो भी ले सकता है, इसी वजह से हम लोगों का जो प्राइस होता है वो हमेशा से कम रहता है। एकदम एकदम। তো যেমন কি বললো প্রাইস রেটটা কম রয়েছে, যে কি কম প্রাইস রয়েছে যেখানে আমরা কিন্তু এত ধরনের ল্যাপটপ পেয়ে যাচ্ছি, তো তাও আবার দুর্গাপুরের মধ্যে একমাত্র সেকেন্ড হ্যান্ড পাবে তোমরা ইনফোপিক্স সেন্টারে। তো তার জন্য আমরা এইগুলো জেনে নেবো যে কি প্রাইস রয়েছে। সব থেকে কথা এই চলে আসো, তো তুমি বলো যে সব থেকে কম প্রাইসে স্টুডেন্ট যারা রয়েছে, রিসেন্টলি এক্সাম শেষ হচ্ছে, তো সেটার জন্য সব থেকে কম প্রাইসে যদি নিতে চাই কি আছে? সব থেকে লোকের পাস ল্যাপটপ স্টার্ট হয়ে যেতে হয় 2500 রুপিস,
2500 মানে ভাই 2500 টাকায় ল্যাপটপ, যে জায়গায় আমরা একটা ফোনও কিন্তু পাই না, মানে এটা আলাদাই লেভেল। तो की प्राइस मिलते हैं उसके भी ना आपको बिल वारंटी सब मिल जाती है। ये इधर अपना रखा हुआ है, हम लोग के पास ढेर सारा लैपटॉप है। ये एचपी का लैपटॉप है, ठीक है, ये एचपी का लैपटॉप है जो कि अपना 2500 रुपए में आता है। 2500 টাকা কিন্তু তোমরা পেয়ে যাচ্ছ যে এইচপি ল্যাপটপ ভাই, এটা কিন্তু অন্য কোথাও পাবে না। আমি সত্যি কথা বলছি, দুর্গাপুরের বুকে কিন্তু কোথাও পাবো কি? আপ বর্ধমান জেলে কে দরবার তক আপকো ডি মিলনে वाला इतना सारा बल्ब में ল্যাপটপ রাখনে वाला कोई। स्टूडेंट्स का बात करें ना, तो अभी क्या होता है ना, स्टूडेंट्स को चाहिए 10 के बजट में अगर कोई अच्छा नया कंडीशन में लैपटॉप मिल जाए, प्लस एकदम लेटेस्ट जनरेशन हो, आपका DDR4 का रैम हो, SSD हो, ये सारा चीज मिल जाए और 10000 रुपए तक में मिल जाना, तो मतलब स्टूडेंट की तो बहुत है। एकदम और ब्रांड मिल जाए तो सबसे बड़ी बात है। हम लोग दे देते हैं कि डेल का लैपटॉप। अच्छा, ये डेल का लैपटॉप है, कंडीशन वाइज बिल्कुल नया होगा। 128 GB SSD है, 4 GB DDR4 की रैम है। और कुछ लोग पूछते हैं जनरेशन क्या है, तो ये 8 जनरेशन का है। अच्छा, और बैटरी बैकअप इसका 4 से 5 घंटा है। 4 से 5 घंटा है, जो कि लैपटॉप अभी 3 घंटा देता है, 2.5 घंटा 3 घंटा बहुत लंबा चलने वाला है। इसका जो प्राइस आने वाला है ना, अपना 10500 रुपए में आ जाना है, प्लस 15 दिन के अंदर अगर कोई भी खराबी मिलता है तो हम लोग रिप्लेस करके दूसरा दे देंगे। अच्छा, और 1 साल की सर्विस वारंटी है। एचपी का लैपटॉप, ठीक है, एकदम टच स्क्रीन है, 360 मूव होती है। अच्छा, टैब की तरह भी यूज कर सकते हैं पढ़ाई लिखाई करके। अगर मैं बात करूं, इसका ड्यूल कैमरा है, एक कैमरा दूसरा कैमरा है, और इसका जो प्राइस आ जा रहा है ना SSD के साथ है, और इसका प्राइस 14500 रुपए से स्टार्ट है। अच्छा, ये डेल का लैपटॉप है, ठीक है, अपना बिल्कुल नया कंडीशन में होगा, अपना 4 GB रैम, 500 GB हार्ड डिस्क के साथ, इसका प्राइस आ जाना है 12500 रुपए। अच्छा अच्छा, ये 12500 रुपए में आ जाएगा, और ये भी i5 प्रोसेसर के साथ हो जाता है, तो आराम से i3 i5 आपका अभी का जो भी काम होता है वो सारा काम हो जाएगा इसमें आसान तरीके से, कोई दिक्कत नहीं एकदम। बेस एडिटिंग के लिए लैपटॉप चाहिए ना, तो हम लोग जा सकते हैं। इस पे i7 का प्रोसेसर है, 8 GB रैम, 512 GB SSD, 4 GB की ग्राफिक, डेल का बिल्कुल नया कंडीशन में लैपटॉप है। अगर हम लोग इसका बात करें, ये देखिए कंडीशन देखिए, बिल्कुल नया कंडीशन में, फिंगरप्रिंट वगैरह सारा चीज दिया हुआ है, टच स्क्रीन में है, और इसका जो प्राइस स्टार्ट हो जाना है अपने पास 30000 रुपए से। 30000 रुपए से, और इसका नया का जो दाम होता है 1,10,000-30,000 रुपए के आसपास होता है, तो आपको 1.5 लाख का माल आपको 30000 रुपए के आसपास मिल जाना है एकदम। মানুষের একটা স্বপ্ন থাকে যে অ্যাপেল ম্যাকবুক বা অ্যাপেল ল্যাপটপ ইউজ করব, তো মিনিমাম বাজেটে অ্যাপেল ল্যাপটপ কি রয়েছে? আমি अगर মিনিমাম বাজেট কি বাত করো তো মেরে পাস তো ল্যাপটপ অ্যাপল কা স্টার্ট হো জাতা 12000 রুপে সে। 12000 সে স্টার্ট হো জাতা হ্যায় अगर लेकिन বেসিক ওয়ার্কিং কে লিয়ে চাইয়ে তো হাম লোগোন কো থোড়া সা আপার জানা হোগা। 25000 रुपए से मैकबुक एयर स्टार्ट हो जाता है, बिल्कुल अच्छे कंडीशंस में। ये मैकबुक एयर है, ये काफी पतला होता है, i5 प्रोसेसर, SSD वगैरह सारा चीज रहता है, आप इसमें जो चाहे कर सकते हैं, एडिटिंग कर सकते हैं, गेमिंग कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ मैकबुक, लोग बहुत लोग बोलते हैं कि यार कंडीशन नहीं मिलता, तो ये देखिए इसकी कंडीशन है। ভাই 12000 টাকায় অ্যাপেলের ল্যাপটপ, মানে কি বলবো, যাদের একটা ড্রিম থাকে যে অ্যাপেল ম্যাকবুক বা অ্যাপেল ল্যাপটপ কিনবো, সেটা কিন্তু একটা ফোনের দামে পাচ্ছ ভাই। মাত্র 12000 টাকায় তোমরা পাচ্ছ অ্যাপেল ল্যাপটপ, তাও আবার একদম নিউ কন্ডিশনে। আপ কিসি ভি কোনে মে বেঠে হুয়ে আগর ইন্ডিয়া কে বাহার ভি হ্যায় না, ঠিক হ্যায়, तो भी आप ये COD मंगा सकते हैं एकदम आसान तरीके से। हम लोग ऑल ओवर वर्ल्ड में शिपमेंट्स करते हैं। शिपिंग चार्ज कितना लगता है? शिपिंग चार्जेस फ्री है।
फ्री भाई शिपिंग चार्जेस फ्री। सो घरे बसे दुनिया जे कोनो जायगा थेके ए इन्फोफिक्स कंप्यूटर सेंटर थेके तुम्हारा सहजे पे जाबे लैपटॉप ता आबार फ्री शिपिंग चार्जेस है। तो एर थेके बड़ो सुविधा मोने हय ना कोथाओ पाबे तुमि। तो एतो सुंदर अफार रयेछे आर स्पेशली सबथेके कम प्राइसे पाच्छो तुम्हारा सेकेंड हैंड लैपटॉप एबं सेगुलो किन्तु एकदम पुरो नतुनेर मतोनी। ये लैपटॉप अपना है COD पे जाता है, अभी कैश ऑन डिलीवरी, कोई पेमेंट नहीं करना पहले से। अच्छा, आपके पास माल पहुंचेगा तभी लेना है। इस तरह करके हर जगह पे शिपमेंट जाते हैं, जहाँ पर भी जो लोग हैं आपको सामान मिल जाना है। कहीं से भी हम लोगों की तरफ से जब भी आपको सामान मंगाते हैं तो आपको एक वीडियो कॉल में सामान दिखाया जाता है, वीडियोज बना के भेजा जाता है। अगर आपको दिक्कत है कि आपको जेन्युइनिटी नहीं लगती है तो हम लोग आपके लिए एक कैमरा अपॉइंट करते हैं, जो कैमरा अगर आपका पैकिंग भी उसी कैमरा के सामने हो रहा है और वो लाइव देख सकते हैं। और जब तक आपका शिपमेंट कुरियर वाला लेके नहीं जाता है तब तक वो कैमरा का पासवर्ड आपके पास होता है। आपका सामान क्या पैक हुआ, कहाँ रखा हुआ है, कुरियर वाला आके ले जा रहा है, पूरा ट्रैक कर सकते हैं वो भी लाइव। होलसेल हिसाबে বাল্ক में যদি কোয়ে ল্যাপটপ নিতে চাও তার কি সুবিধা রয়েছে দাদা তুমি একটু বলে দাও। দেখি अगर मैं বাল্ক में পারচেজ করতে চাইতা है तो सिंपली आप हम लोगों से कांटेक्ट करें, उनके लिए रेट अलग होता है। लेकिन 5 पीस के नीचे कोई भी उसके लिए रेट नहीं दिया जाता, आपको कम से कम 5 पीस का रेट लेना होगा और आपको अच्छा रेट दिया जाएगा। वारंटी गारंटी हम लोगों की तरफ से रहती है, सेलर के लिए थोड़ी अलग फैसिलिटी रहती है। तो अगर जिनको भी चाहिए वो लोग आए और हम लोगों से बात करें। पेटी पेटी में सिर्फ लैपटॉप भरा हुआ रहता है, पास में आ जाइए देखेंगे पूरा लैपटॉप भरा पड़ा हुआ है। अगर हम लोग कोई भी लैपटॉप उठा ले तो अगर उसका कंडीशन देखे तो आपको कंडीशन बिल्कुल अच्छा मिलने वाला है। ये सामने कंडीशन। সো ল্যাপটপের সাথে কিন্তু পাচ্ছ তোমরা গেমিং সিপিইউ, স্পেশালি কিন্তু সেটাও কিন্তু কম বাজেটের মধ্যে রয়েছে। তো তোমরা দেখতেই পাচ্ছ বিভিন্ন ধরনের ভ্যারাইটি ধরনের গেমিং সিপিইউ রয়েছে স্পেশালি এখানে। গেমিং সিপিইউ अगर कोई लेना चाहता है ना तो हम लोगों के पास से गेमिंग सीपीयू से स्टार्ट हो जाता है 15,000 रुपए से, वो भी नया। अच्छा अच्छा, नया 15,000 रुपए से शुरू हो जाता है जिसमें SSD लगी हुई होती है, 8GB की रैम लगी हुई होती है 15,000 रुपए में। अगर कोई लेना चाहता है थोड़ा सा हायर परफॉर्मेंस तो 20-25 अगर बजट है तो i7 आ जाएगा, 512GB SSD और 8GB रैम के साथ LED वगैरह सारा सेट आ जाना है एकदम। ये जो लाइटिंग टा टोटली रेडी करा आ चाहिए, इटा की टोटली रेडी टाइ डिलीवरी है? ये रेडी रहती है, आप लोग आते हैं अगर कोई अलग तरीके का मांगता है तो उस तरह का उसको असेंबल करके मिल जाता है। देखिए अभी क्या होता है ना कि लोगों का बजट कम होता है, अगर बजट कम है ना तो हम लोगों के पास पूरा फुल सेट LED कीबोर्ड माउस CPU आपका 4GB रैम 500GB हार्ड डिस्क सारा चीज, कोई SSD चाहता है SSD हो जाएगा, डेल का SCL का लिनोवो का एसर का सब ब्रांडेड सेट आपको मिल जाएगा, असेंबल सेट मिल जाएगा, HP का ब्रांडेड सेट मिल जाएगा। स्टार्ट हो जाता है अगर पूरा फुल सेट लेते हैं तो 6,000 रुपए से, और अगर कोई सिर्फ CPU लेना चाहता है तो स्टार्ट हो जाता है 2,500 रुपए से। भाई 2,500 टाका ही किंतु पे आच्छो तुमरा पूरो सेटअप रेडी करे, एर थेके बड़ो किछु आर की पाबे बोलो। तो चलो सेई जोन्नोई किंतु आसते होय आमादेर इन्फोफिक्स, ताई तो? हाँ बिल्कुल, सभी का वेलकम है। अगर मैं एड्रेस का बात करूं तो एड्रेस ये बेलाचट्टी में है, बेलाचट्टी में अगर कोई आना चाहता है तो किसी से पूछे काइजर मोड, काइजर मोड आने के बाद किसी पूछे बिना इंडियन गैस, अगर वहां तक आता है हम लोगों का बोर्ड वगैरह दिख जाएगा। फर्स्ट फ्लोर पे हम लोगों का ऑफिस है और बल्क में लाकर नया CPU अपने पास से स्टार्ट हो जाता है 12,500 रुपए से। अगर हम लोग ये सब लेते हैं तो 4GB रैम 500GB हार्ड डिस्क LED कीबोर्ड माउस सब कुछ नया, 5 साल की वारंटी रह जाती है, आपको मिल जाना 12,500 रुपए। डेल का लैपटॉप है, i5 प्रोसेसर के साथ है, 8GB रैम के साथ है और इसका प्राइस मात्र 13,500 रुपए से स्टार्ट हो जाता है। अगर मैं बात करूं तो 180 डिग्री फोल्ड होती है, HDMI पोर्ट है, 15.6 इंच का डिस्प्ले आ जाता है और अगर मैं मजबूती का बात करूं तो
कुछ भी करके चलाइए और ये चालू ही रहेगा, इसको कुछ नहीं होने वाला। अगर इंफोबिस किसी चीज को बेच रहा है ना तो आप लोग ट्राई ना करें, लेकिन अभिषेक सच में इस तरह ट्राई करके बेचता है। अगर एक माउस बेचता है तो उसको पटक करके देखता है, चला करके देखता है, उसको लास्ट उसका कैपेसिटी क्या है वहां तक देखता है, उसके बाद उसको बेचने के लिए रखता है। एकदम एकदम। तो बुझते ही पारछो जे तुमरा सब किछु किन्तु ओके करे किन्तु डेलीवरी करा है, ताई तो एकदम बिल्कुल। अगर मैं एक लैपटॉप का सीट के बारे में चेक करूं तो अगर यहां पे मैं देखूं, देखिए एक नंबर से लेकर के 80 नंबर तक का चेकिंग है, ठीक है। एक लैपटॉप में एक से लेकर 80 तक चेकिंग होता है, उसके बाद जाकर के कस्टमर को बिकने के लिए जाती है। अच्छा। तो मतलब आप किसी तरह भी चलाएं, प्रॉब्लम्स नहीं आता है, क्योंकि प्रॉब्लम हम लोग पहले ही फोन कर लेते हैं। अगर प्रॉब्लम निकल जाता है हम लोग लैपटॉप बेचते ही नहीं उसको। अच्छा। हम लोग उसको वापस कर देते हैं जहां से हम लोग परचेज किए हैं। बट आप लोग 100% ये कह रहता है कि हम लोगों का लैपटॉप प्रिपेयर किया हुआ नहीं है, बिल्कुल वेल कंडीशन में है, और हम लोग जो चेक करके देते हैं फॉल्ट आ ही नहीं। अच्छा। और जरा जरा लैपटॉप नहीं जाबे बोले कि तादे जोनो जी सर्विस अवेलेबल आछे कतरा बताता हूं। 15 दिन का रिप्लेसमेंट है, अगर कोई भी खराबी मिलती है तो 15 दिन में चेंज कर दूंगा। 1 साल की सर्विस वारंटी है, बिना कोई दिक्कत के, कोई प्रॉब्लम होता है आप पाए हम लोगों के पास, हम लोग ठीक करके दे देंगे बिना कोई दिक्कत के। अच्छा ঠিক আছে। তো সেক্ষেত্রে ব্যানার্জিদের বুকে রয়েছে ইনফোপিক্স কম্পিউটার সেন্টার। তো অবশ্যই আজকে চলে আসো যাদের নিতে চাও, এবং এক্সাম শেষে তো সবারই একটা ইচ্ছা হয় যে ল্যাপটপ চালাবার, তো সেক্ষেত্রে তার জন্যই কিন্তু রয়েছে ইনফোপিক্স কম্পিউটার সেন্টার।